ये देखिए दोस्तों, ये है ईगल एयरगन मॉडल 35 है, सॉरी 35। वर्किंग कंडीशन में बहुत ओल्ड गन है। इसकी अगर फायरिंग वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट करो, तो इसकी फायरिंग वीडियो लेकर आएंगे। बर्ड देखिए इसका, बहुत शानदार प्यारा सा बर्ड है। चलिए दोस्तों, इसकी अगर फायरिंग वीडियो देखना हो तो आप लोग कमेंट करिए, इसका फायरिंग वीडियो निकालते हैं।